हाय दोस्तों, आप सभी को मेरा प्रणाम। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप खुश और मस्त बिंदास झकास होंगे। दोस्तों देखिए, शाम के 4 बज रहा है। हम घर बटरेंगे, उसके बाद आंगन भी बटरेंगे। उसके बाद मेरा बाबू लोग बीमार है दोस्तों। बाबू लोग को पहले तेल मालिश कर देंगे और क्या कहते हैं, दवाई भी पिला देंगे। उसके बाद हम खाना बनाएंगे दोस्तों। देखिए, जो क्या कहते हैं, कसीज का जो पत्ता होता है, उसी पत्ता को हम गरम करके तेल लगा के गरम करके गाड़ के रस गाड़ के उसके बाद हम बाबू लोग को पिलाएंगे। खांसी हो रहा है दोस्तों, मेरा तो बच्चा बीमार है, इसलिए उसको पिलाएंगे गाड़ के रस, ताकि खांसी छूट जाए। देखिए हम बटरेंगे देखिए दोस्तों, हम आंगन बटर रहे हैं। मेरे आंगनों में कितना पत्ता है, देखिए दोस्तों, हम अपना जो है आंगन इसको बटर रहे हैं। देखिए कितना ढेर सारा पत्ता है। देखिए दोस्तों, आप सभी को दिखा रहे हैं मेरे आंगन में कितना कचरा है। देखिए दोस्तों, मेरे आंगन में कितना कचरा भरा हुआ है। देखिए, इसको हम साफ करेंगे। देखिए कितना सारा है, आंगन हम बटरेंगे। देखिए इतना मेरे आंगन में पत्ता गिरता है, हम बहुत परेशान रहते हैं सुबह शाम बटरते बटरते दोस्तों। देखिए, और देखिए आप सभी को दिखा रहे हैं एक चीज़, मेरे जो आंगन में है। देखिए इधर वृक्ष ही वृक्ष है, गाछ ही गाछ है। इसी कारण हम परेशान रहते हैं हर रोज़। अभी जो पत्ता गिरता है, देखिए आप सभी को दिखा रहे हैं कितना कचरा है मेरे आंगन में। देखिए दोस्तों, हम बटरेंगे, इसको साफ करेंगे इसे। देखिए कितना ढेर सारा मेरे आंगन में कचरा फैला हुआ है। शाम पड़ गया है, हम घर एक ना बटरेंगे। उसके बाद खाना बनाएंगे। उसके बाद बाबू लोग जो बीमार है उस सभी को दवाई पिलाएंगे। देखिए दोस्तों, आंगन भी हम बटर लिए हैं। देखिए जो है कसीज का पत्ता है, इसी को हम तोड़ के धो के गरम करके बाबू लोग को पिलाएंगे। खांसी होता है, बुखार भी लगता है, दवाई देते हैं तो सेट नहीं करता है, इसलिए इसको गरम करके पिलाएंगे। इसका रस बहुत ही गर्मीला होता है, इसीलिए हम बाबू लोग को गरम करके पिलाएंगे रस गाड़ के। देखिए, और दिखा रहे हैं आप सभी को हम क्या करेंगे। देखिए दिखा रहे हैं आप सभी को। देखिए दोस्तों, ये मेरा घर है, इसी में हम रहते हैं। देखिए आप सभी को हम दिखा रहे हैं। चलिए दिखाते हैं आप सभी को। देखिए दोस्तों, बर्तन मांजेंगे। देखिए दोस्तों, सारा काम से हम क्लियर हो गए हैं, सारा काम कर लिए हैं, घर भी आंगन भी बटर लिए हैं। उसके बाद देखिए इस पत्ता को हम तोड़ रहे हैं, सीज पत्ता तोड़ रहे हैं। देखिए गरम करके इसका रस गाड़ के पिलाएंगे बच्चा को। देखिए दोस्तों, देखिए हम तोड़ लिए हैं इतना सारा, इसको धोएंगे। धो के देखिए दोस्तों, इसको हम तोड़ लिए हैं, धोएंगे। धो के उसके बाद इसको गरम करके पिलाएंगे बच्चा को। देखिए इसमें हम तेल लगा दिए हैं। तेल लगा के उसके बाद इसको हम ऐसे पलटेंगे। देखिए दोस्तों, गरम कर दिए हैं इसको। इसको हम गरम कर दिए हैं, अब ये गरम हो चुका है। इसका रस हम गाड़ के पिलाएंगे, तो बच्चा को खांसी होता है। आप भी लगाए हैं दोस्तों तो ये गाछ, तो बच्चा को खांसी होता है, ज़रूर पिलाएं इसको।
तेल में गरम करके उसके बाद इसका रस निचोड़ के, कितना भी पुराना खांसी बुखार रहता है दोस्तों ठीक हो जाता है। आयुर्वेदिक ये गाछ है। देखिए दोस्तों, ये मेरा जो है पक रहा है, ये पूरा लरम हो रहा है। जब सारा पत्ता लरम हो जाएगा, थोड़ा थोड़ा लाल हो जाएगा, उसके बाद इसका रस हम निकालेंगे। देखिए मेरा पत्ता गरम हो गया है, इसका हम रस निकालेंगे अब। देखिए दोस्तों, पूरा ये मेरा लरम हो गया है। देखिए देखिए सरसों का जो तेल डाले हैं हम, देखिए इसका हम रस ऐसे करके निचोड़ दिए हैं। देखिए पूरी तरह से मेरा रस निकल गया है। देखिए दोस्तों, हम इसको निकाल दिए हैं। आप पिलाएंगे बच्चा लोग को। देखिए अब नहीं निकल रहा है। देखिए दोस्तों, हम बच्चा को पिला रहे हैं, चीनी दिए हैं इसमें। देखिए दोस्तों, हम पिला रहे हैं। बाबू को खांसी हो रहा है, जल्दी से पी जाए, गिर जाए। देखिए मेरा बाबू पी लिया है। देखिए हाय दोस्तों, नमस्कार। हंसी ना सुनते हंस भी पी लेगा। देखिए मेरी बेटी है, देखिए इसको भी हम पिला रहे हैं दोस्तों। देखिए यहाँ पे है, देखिए मेरी बेटी भी पी जाएगी। देखिए पी गई है मेरी बेटी। जा रही खेलने के। हाय दोस्तों, जा रहे खेलने के लिए।